हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग मॉन्स्टर ट्रक का चीट कोड देखेंगे। सो अगर आपको मॉन्स्टर ट्रक का चीट कोड चाहिए तो फिर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो। अभी मैं टार्जन कार वाले मॉन्स्टर ट्रक में बैठा हुआ हूँ काले कलर करके। सो अगर आपको अभी ये जो कोई टक्कर देते जा रहे हो जल्दी बेटा। चलो मैं अब सीधा एयरपोर्ट टिकट लूँ, यहाँ से एयरपोर्ट है ना। यहाँ से एयरपोर्ट जाने में टाइम तो लगेगा क्योंकि एयरपोर्ट का वहीं से रास्ता नहीं पता, तो मैं ना ट्रैक को फॉलो कर रहा हूँ। ट्रैक को फॉलो करूँगा तो फिर मैं रेलवे स्टेशन पहुँच जाऊँगा और वहीं से ही मैं ना लेफ्ट मुड़ूँगा तो फिर सीधा सीधा निकलूँगा, वहाँ पर एयरपोर्ट मुझे मिल जाएगा। ट्रैक्स को फॉलो करो गाइस। वैसे भी देखो गाइस क्या मस्त चल रही मक्खन। ये तो यहाँ पर गेट टूटा हुआ है। अरे कौन सी क्वालिटी की है नहीं है तो भाई इसमें का भी चीज अपडेट में अभी कर रहे हैं, इसी में काम चल रहा है। ये देखो नहीं आ रहा है बट इसका हो सकता है। वैसे अपाची बाइक लेना मतलब बहुत बेकार है। अभी ऐसे ऐसे रहेगा ये तो क्योंकि गेट तो गया खत्म। ग्रीन आ रहा है, ग्रीन बोलो मम्मा मैं वीडियो बना रहा हूँ। मम्मी का नाम यार मेरे को ग्रीन नहीं चाहिए, ब्लैक। आई नीड ब्लैक। गुन्नू को बोल दो। ये है टार्जन मॉन्स्टर ट्रक का चीट कोड है 0300। क्लिक किया, ये देखो गाइस टार्जन मॉन्स्टर ट्रक आई है हमारे सामने। अभी फॉर्च्यूनर मॉन्स्टर ट्रक की 01000 बस। वो देखो फॉर्च्यूनर मॉन्स्टर ट्रक। अभी पुलिस मॉन्स्टर ट्रक 01000। गाइस मतलब कोई सी भी कार का जो चीट कोड पता है आपको, उससे पहले आप बस 0 लगा दो, है ना। 0 लगाओगे ना तो फिर बाद में वो चीट कोड लिखना। जैसे पुलिस कार का चीट कोड है 100।
आ गया, अब चिल्लाए मत। तो फिर इससे पहले ही मैंने बस 0 लगाया और फिर बस पुलिस कार का चीट कोड लिख दो, आ गया बस। लेकिन इसमें रोहित गेम प्ले स्टूडियो ने अभी बोला है कि रोल्स राइस का जो मॉन्स्टर ट्रक है वो इस अपडेट में अभी नहीं आया है, मतलब अभी नहीं आया है ना। एक तो वो गाड़ी चिल्ला रही है कब से, मन कर रहा है छोड़ देता हूँ, लेकिन ये सारे मॉन्स्टर ट्रक भी बेचारे छोड़ो ना, क्या रहेगा, वो आप इसे कर लेंगे यार। ये सारे मतलब मजबूत है भाई, छोड़ो। गाइस आपको स्टिकी बॉम्ब इस अपडेट में आया है ना, लेकिन वो आपको फोड़ना नहीं आ रहा है, तो वो इसमें भी इसी मैंने आपको इंजन में भी लगाएगी तो थोड़ा। अरे भाई इंजन है ही नहीं, पूरा बोनेट के अंदर इंजन ही नहीं। चलो गाइस स्टिकी बॉम्ब तो लग गया है, ये तो आपको पता ही है, लेकिन फिर आप दूर चले जाते हो, फिर आपको ये लगता है कि ये फूट गया होगा। नहीं, ये फूटा नहीं है, ये वैसे की वैसे ही है। बस आप मोबाइल में जाओ, ट्रेन कंट्रोल का जो ऑप्शन है ना उसमें जाओ, स्टिकी बॉम्ब लिखा हुआ रहेगा नीचे, और फिर यहाँ पर स्टिकी बॉम्ब के साइड में ना एक्टिवेट लिखा हुआ रहेगा, तो आप गाइस क्या फूटती है ये गाड़ी। अरे वाह यार, मैं तो ठहर गया सीधा। गाइस ये प्लेन का कलर आपको चेंज करना है तो फिर आप कर सकते हो, बस आप मोबाइल में जाओ, मोबाइल में जाओ और फिर इधर जाओ, ये तो येलो तो ऑब्वियसली है ही, ये देखो अबे ये डिफ़ॉल्ट कलर में क्यों आ रहा हूँ मैं, ग्रीन ब्लैक भी होगा, ब्लैक नहीं तो ब्लू वाइट वायलेट रेड मिक्स RGB। ये देखो गाइस क्या मस्त है ना एयरप्लेन। चलो ये भी उड़ा के दिखाऊंगा मैं आपको, तो चलो ये मुड़ो गाइस आपको पता है यार मेरे को नहीं आता है, लेकिन आपने क्यों कहा क्या ऐसा है, आप क्यों करोगे। चलो अभी मैं ना मेरी फेवरेट बाइक से निकलता हूँ सीधा एयरपोर्ट। ये है मेरी फेवरेट बाइक, आ गई। चलो इसको भी RGB कर क्या, मेरे को ब्लैक ही अच्छा लगता है।